नमस्कार दोस्तों, क्या आपके भी लैपटॉप में ऐसे प्रॉब्लम आ रहा है कि आपका साउंड काम नहीं कर रहा है, आपका स्पीकर काम नहीं कर रहा है? आपके भी स्क्रीन पे ऐसे स्पीकर पे कट लगा हुआ है या फिर उस पे क्लिक करते हैं तो आपका 100 से बहुत कम है तो उसको पूरा कर लेंगे। अगर फिर भी करने के बाद भी आपका स्पीकर काम नहीं कर रहा है तो आप बिल्कुल भी टेंशन ना लें। इस वीडियो में आपको पूरी सॉल्यूशन दी जाएगी। सबसे पहले आप विंडो में आ जाएंगे। विंडो की में आने के बाद से आप यहाँ पे सर्च करेंगे कंट्रोल पैनल। कंट्रोल पैनल पे क्लिक करने के बाद से आपके पास ऐसा इंटरफेस खुल करके आ जाएगा। उसके बाद से तीसरे नंबर में आप देखेंगे हार्डवेयर एंड साउंड का ऑप्शन आ रहा होगा। हार्डवेयर एंड साउंड पे क्लिक कर देंगे। हार्डवेयर एंड साउंड पे क्लिक करने के बाद से तीसरे नंबर पे आप देखेंगे कि साउंड का ऑप्शन आ रहा होगा। साउंड के ऑप्शन में जाकर के आप मैनेज ऑडियो डिवाइस को क्लिक कर देंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद देखिएगा कि आपका स्पीकर्स का ऑप्शन आ रहा होगा। स्पीकर्स के आइकन पे जाकर के आप राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद से यहाँ पे देखेंगे कि अनेबल का ऑप्शन आ रहा होगा। अनेबल को क्लिक कर देंगे। उसके बाद से यहाँ पे ओके क्लिक कर देंगे। उसके बाद से आप देखेंगे कि आपका जो है कि प्रॉब्लम सॉल्व हो गया होगा। आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हुआ होगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि हम जो भी वीडियो अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।